दोस्तों ये है डाटा लिंक के प्रोडक्ट कंपनी की ओर से एक कीबोर्ड, जो कि इस पे लिखा हुआ है स्टैंडर्ड कीबोर्ड, जिसका प्राइस है केवल 275 रुपये, जो कि एक बहुत ही मिड रेंज प्राइस है। आप यहाँ पे इसका देख सकते हैं, कुछ डिटेल्स है। और ख़ास बात ये है कि ये मैक और विंडो दोनों में सपोर्ट करता है। तो कुछ इस तरीके से इसका बॉक्स है। आपको यहाँ पे कुछ इसका डिटेल्स जानकारी देखने को मिलता है। केबल के बारे में, कौन सा केबल है, तो हमको इसमें USB केबल ही देखने को मिलेगा। तो बाकी के चीज़ इसके अंदर का हम डब्बा खोल करते हैं इसका। तो सबसे पहले तो हाई निकल जाता है, डिब्बा को खोलते हैं और इसको यहाँ से ओपन करते हैं। तो यहाँ पे आपको एक प्लास्टिक के अंदर रैपर मिलता है जिसमें कीबोर्ड लगा हुआ है। तो ये कीबोर्ड को निकालते हैं प्लास्टिक के रैपर के अंदर से। तो ये है कुछ इस तरीके से। आप इसका बटन भी काफ़ी साइलेंटली वर्क कर रहा है। थोड़ा सा स्पेस बार में लाउड है, शायद आपको सुनाई दे रहा होगा। बाकी सब बटन ठीक ठाक है। 200 रुपये में इससे अच्छा नहीं मिलेगा। तो आप यहाँ से केबल देख सकते हैं, अच्छी क्वालिटी है। ख़ास उतना लॉन्ग नहीं है, लेकिन ठीक है, काम चल जाएगा। यहाँ पे 3 LED लाइट्स दिए हुए हैं, एक नंबर लॉक, एक कैप्स लॉक और एक स्क्रॉल लॉक्स के लिए। यहाँ से नंबर कीपैड देखने को आपको मिल जाता है। साथ ही इसके बैक में कुछ इस तरीके से डिज़ाइन है। आपको यहाँ पे प्रोडक्ट की ब्रांडिंग शायद आपको दिख रही होगी या नहीं। तो आप यहाँ से देख सकते हैं इसका सब कुछ। तो यह है इसका स्टैंड। आप इसे करके रख देंगे तो टाइपिंग करने में थोड़ी सी आसानी मिलेगी। हम इसे करते हैं इस तरीके से कुछ, और टाइपिंग हम इस तरीके से करेंगे। तो इसी एक छोटा सा कीबोर्ड है अनबॉक्सिंग वीडियो। यदि अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिएगा, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।